नमस्कार, पेन वाजपेयी अपने YouTube चैनल मैजिक पेन वाजपेयी पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। थंबनेल से देख के आपको पता चल गया होगा कि आज के इस वीडियो में हम लोग किस टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं। जी हां, जो भी बच्चे एसएससी CHSL 2018 का टाइपिंग देने वाले हैं उनका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आज हम लोग क्लियर करेंगे, क्योंकि ढेर सारे बच्चे हैं उनके दिमाग में कंफ्यूजन है कि जब हम रियल में टाइपिंग देने जाएंगे, जब स्क्रीन टेस्ट देने जाएंगे तो वहां पे हमें कंटेंट कैसा मिलेगा, कैसा पैसेज आएगा, वहाँ पे स्ट्रोक्स हमको कितने मिलेंगे, स्पेशल कैरेक्टर जो होंगे वो कितने आते हैं कितने नहीं आते हैं। तो तमाम तरीके के आपके दिमाग में डाउट है, उन सारे डाउट्स को आज की इस वीडियो में हम लोग क्लियर करेंगे। अब मेरा ये फर्ज बनता है, क्योंकि बहुत ढेर सारे बच्चे इस प्लेटफॉर्म पे जुड़े हुए हैं, आप लोगों का इतना भरोसा है, तो मुझे लगा कि आपके साथ एक राइट इन्फॉर्मेशन शेयर करनी चाहिए। क्योंकि डराने वाले बहुत से लोग मिलेंगे आपको, बहुत से लोग हैं जो आपको डराएंगे कि ऐसा होता है वैसा होता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको सिंपल वे में जाना है वहाँ पे, और वहाँ पे सिंपल ही कंटेंट होगा और आपको इजी वे में सारी चीज़ें आप करेंगे और वहाँ पे आपका आराम से जो टाइपिंग है वो क्वालिफाई हो जाएगा। तो 2-4 मिनट आप मेरे साथ बिता लीजिए, आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले बात हम ये कर लेते हैं कि वहाँ पे आपको स्ट्रोक्स कितने मिलेंगे, क्योंकि 2017 में ये चीज़ें जो हैं वो सामने आई हैं। क्या होता है कि 2016 में, मतलब 2017 से पहले 2016 का हो या 2015 का हो, 2014 का हो, मतलब इससे पहले जो CHSL का एग्ज़ाम होता था उसमें आपको जो स्ट्रोक्स जितने मांगे जाते हैं, मतलब जितने रिक्वायर्ड होते हैं, जैसे अगर आप LDC JSA PA और SA के लिए अगर टाइपिंग करते हैं तो आपको 1750 की स्ट्रोक्स मारने पड़ते हैं 10 मिनट में। 1750 मारने पड़ते हैं तो आपको 1750 ही दिए होते हैं। लेकिन इस बार 2017 का जब हुआ था हम लोगों का टाइपिंग, तो उसमें क्या था कि 1750 थे किसी के पास 1800 थे, किसी के पास 2100 थे, किसी को 2000 मिले, किसी को 2050 मिले। तो इस तरीके से मैक्सिमम से मैक्सिमम आपके 2150 स्ट्रोक्स उन्होंने दिए थे। तो सबसे बड़ा यहीं पे पॉइंट खड़ा होता है कि क्या हमें पूरा पैसेज टाइप करना है या सिर्फ 1750 टाइप करना है। तो इसका जवाब ये है कि आप अगर 1750 से ऊपर निकल जाते हैं, उसके बाद अगर आपका कंटेंट नहीं भी हो पाता है तब भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन आपको ये नहीं माइंडसेट बनाना है कि हमें 1750 ही टाइप करने हैं। आप एक फ्लो में टाइपिंग करेंगे, एक फ्लो में जितना ही आपका टाइप हो जाए वो आपके लिए बेस्ट है। सबसे बड़ा जो काम आपको करना है वो ये करना है कि आपको एररलेस टाइपिंग करनी है। जैसे क्या होता है कि अगर आपने विदाउट एनी एरर टाइपिंग की, मतलब आपकी जो एरर है वो 0% है, तो यहाँ पे ये भी चांसेस होते हैं कि अगर बाई चांस आपने एक लाइन मिस भी अगर कर दी तब भी आपका जो सिलेक्शन है वो हो जाएगा। अब यहाँ पे जो बच्चे हैं वो सबसे ज़्यादा इसी बारे में कंफ्यूज होते हैं कि उन्हें पूरा मैटर टाइप करना होता है या नहीं करना होता है। तो अगर आपको 1750 मतलब जितना मिलता था इससे पहले 2016 में 2015 में, तो वहाँ तो पूरा ही पैसेज आपको टाइप करना पड़ता था। लेकिन 2017 से ये पूरा बात कर दी गई है। तो यहाँ पे क्या है कि जब आपको ज़्यादा मिलेंगे तो आपको प्रैक्टिस इस तरीके से करनी है। लगभग आप 2200 स्ट्रोक की प्रैक्टिस करिए, क्योंकि उन्होंने 2150 तक दिए, तो 2200 2100 इतने आप स्ट्रोक की प्रैक्टिस करिए कि 10 मिनट में आपको इतने मारने हैं। और वहाँ पे आप इस पे फोकस मत करिए कि कितने स्ट्रोक मेरे हो गए कितने बचे हुए हैं। आपको एक फ्लो में टाइपिंग करनी है, और जब आप उस तरीके से प्रैक्टिस करके जाएंगे तो कहीं ना कहीं 10 मिनट के अंदर आप उतने स्ट्रोक्स मार देंगे। तो आपका पहला जो क्वेश्चन है उसका आंसर मिल गया होगा कि वहाँ पे हमें पूरा पैसेज टाइप करना चाहिए या नहीं टाइप करना चाहिए। अब दूसरा और सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एक बच्चों के दिमाग में ये भी आता है कि सर जब हम टाइपिंग देने जाएंगे तो वहाँ पे हमें कंटेंट कैसा मिलेगा, मतलब पैसेज कैसा आएगा, क्या ज़्यादा डिफिकल्ट पैसेज आता है या सिंपल आता है, ज़्यादा स्पेशल कैरेक्टर होते हैं या नहीं होते। देखिए, अगर आप DO के लिए जाते हैं तो DO में आपका स्किल टेस्ट होता है, तो जाहिर सी बात है स्किल टेस्ट में आपके स्पेशल कैरेक्टर जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। लेकिन अगर आप LDC JSA PA और SA के लिए टाइपिंग देने जा रहे हैं तो बेटा जो आपका पैसेज आएगा वो बहुत ही सिंपल आएगा। वो फ्लो में जिस तरीके से आप एक हाई स्कूल की बुक पढ़ते हैं तो जिस तरीके से एक फ्लो में पूरा पैसेज लिखा होता है वही आपको कंटेंट दिया जाता है, वही होता है। आपके नंबर जो हैं वो 2-4 आ सकते हैं, जैसे मान लिया कहीं पे सन का जिक्र कर दिया या किसी और चीज़ का जिक्र कर दिया, तो वो जो नंबर्स होंगे वो भी आपके गिने चुने होंगे और स्पेशल कैरेक्टर भी एक आध होंगे, उसके अलावा नहीं होंगे। जो पूरा पैसेज आता है वो बहुत ही सिंपल आता है। तो आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
वहाँ पे जो कंटेंट आएगा वो बहुत ही सिंपल आएगा। सबसे बड़ी गलती क्या है जो बच्चे कर देते हैं, जिसको आपको अवॉइड करना है। सबसे पहली बात क्या है कि आप कुछ इस तरीके की प्रैक्टिस करिए कि वहाँ पे आप जो स्ट्रोक्स लिखे होते हैं उन पे आपको फोकस नहीं करना है। जो स्ट्रोक्स लिखे होते हैं उन पे फोकस नहीं करना है। जैसे मान लेते हैं कि एसएससी ने मैक्सिमम 2017 में 2150 स्ट्रोक दिए, तो आप अपनी प्रैक्टिस इस तरीके से करके जाइए कि 10 मिनट में किसी भी कंडीशन में चाहे कैसा भी कंटेंट आपको मिले, जैसे यहाँ पे जो लेवल दिया जाता है इससे थोड़ा ऊपर लेवल के हम लोग पैसेज टाइप कर लेंगे और इस तरीके का प्रयास करना है कि चाहे कितना ही मतलब लेवल का पेपर आए, कितना ही मतलब कंटेंट थोड़ा अच्छा हो, हम 10 मिनट में 22 स्ट्रोक मार देंगे। तो बस आपको इस पे फोकस करना, ना कि हर बार देखना है कि मेरे इतने स्ट्रोक हो गए, क्योंकि अगर आपका स्ट्रोक पे फोकस रहेगा तो कहीं ना कहीं आप निकाल नहीं पाएंगे। तो आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि वहाँ पे आपका पैसेज कैसा आएगा। देखिए क्या होता है, मैटर बहुत सिंपल होगा। बस आपको टाइपिंग हॉल में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है कि आपको अपना पैसेंस रखना है, और दूसरी चीज़ क्या है कि आपको हेजिटेट नहीं होना है। हेजिटेट नहीं होना है, बहुत प्रॉपर वे में कॉन्फिडेंस के साथ आप टाइपिंग देने जाइए और इतना भरोसा रखिए मुझ पर कि अगर आप इस तरीके से जाएंगे, मतलब अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस रहेगा तो कोई भी आपको टाइपिंग से डिस्क्वालीफाई नहीं कर सकता। अगर आपकी वाकई में स्पीड अच्छी है तो 100% आप निकाल के आएंगे टाइपिंग, क्योंकि वहाँ पे पैसेज आपका जो आता है वो नॉर्मली पैसेज आता है। अब इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे अब स्ट्रोक और ये जो जिस तरीके का कंटेंट आता है उसके लिए मैंने आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त 2 ई-बुक बनाई हैं। 2 ज़बरदस्त ई-बुक बनाई हैं जहाँ पे हम लोगों ने कंप्लीट जो आपका टाइपिंग मटेरियल है उसको तैयार किया है। अब यहाँ पे हमने आपको क्या क्या दिया है उसके बारे में आप समझ लीजिए, ये आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आपकी जो टाइपिंग है उसमें आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। इसमें क्या है कि एक ई-बुक जो हमने बनाई है उसमें हमने सारे के सारे एसएससी CHSL के जो प्रीवियस पैसेज हैं उनको दिया हुआ है। यहाँ पे हमने 27 आपको प्रीवियस पैसेज दिए हुए हैं और इसकी जो कॉस्ट है अभी मैं बताऊंगा कितनी है। तो यहाँ पे सारे के सारे आपके प्रीवियस पैसेज हैं इस ई-बुक में, और दूसरी जो ई-बुक है इसमें हमने 60 प्लस पैसेज दिए हुए हैं। यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, जो एसएससी CGL के हैं वो आपको मिल जाएंगे, और जो CHSL के लेटेस्ट वाले हैं वो आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको मैंने 40 प्रैक्टिस के लिए हूबहू जैसा आपका टाइपिंग टेस्ट आता है वैसे ही मैंने आपको पैसेज दिए हैं प्रैक्टिस के लिए। उसके अलावा 12 मैंने आपको प्रैक्टिस पैसेज दिए हैं जो कि आपके स्टेट गवर्नमेंट के एग्जाम में जहाँ जहाँ टाइपिंग होता है उनके ही आपके प्रीवियस पैसेज हैं। तो ये जो कंटेंट मैंने आपको दिया है, ये पूरा जो कंप्लीट कंटेंट है ये इतना ज़बरदस्त है और हूबहू ऐसा ही कंटेंट आपका वहाँ पे आएगा। तो सबसे ज़रूरी बात क्या है कि अगर आप ऐसे कंटेंट की बार बार प्रैक्टिस करेंगे, अगर आप बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो आपका क्या है कि टाइपिंग की क्वालिफाई होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब कुछ बच्चों का डाउट ये भी आ रहा है कि सर स्ट्रोक्स आपने क्यों नहीं दिए। मैंने जानबूझ के यहाँ पे स्ट्रोक नहीं दिए क्योंकि ओवरऑल जब आप टाइपिंग करेंगे तो आपको लास्ट में पता चल जाएगा कि आपने 10 मिनट में कितने स्ट्रोक मारे। और यहाँ पे हमने जो भी आपको पैसेज दिए हुए हैं, जैसे इसमें तो उतने ही है जितना आपका प्रीवियस पैसेज है, तो जितने आपके दिए जाते हैं वही होंगे। लेकिन ये जो मैंने बनाई है इसमें मैंने हर एक पैसेज में 22 स्ट्रोक दिए हैं। तो इसकी अगर आप प्रैक्टिस करेंगे, आपको बस मोटा मोटी इस बात पे फोकस करना है कि हमें 10 मिनट के अंदर कैसे भी 22 स्ट्रोक मारना है। इससे कम में हमारा काम नहीं चलता। और आपको इसीलिए मैंने जो अपने पैसेज बनाए हैं उसमें मैंने स्ट्रोक हर लाइन के सामने नहीं लिखा है। और आपको भी मैं सलाह देता हूं कि आपको इन स्ट्रोक पे फोकस नहीं करना है। अगर इन स्ट्रोक पे फोकस किया तो कहीं ना कहीं आप टाइपिंग से डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। आपको बस मोटा मोटी इतना अपने दिमाग में घुसा लेना है, ये मेरी राय मान लीजिए आप लोग, इतना आपको घुसा लेना है कि आपको 10 मिनट के अंदर 22 स्ट्रोक मारने हैं, पैसेज कैसा भी है, बस इतना आपको सोचना है। और ये मैटर आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। अब कैसे आप इसे ले सकते हैं, इसकी कॉस्ट क्या है वो आप समझ लीजिए। अगर आप इंडिविजुअल ये प्रीवियस कंटेंट चाहते हैं तो इसका चार्जेस है 20 रुपये और इस ई-बुक का चार्जेस है 50 रुपये। लेकिन अगर आप दोनों लेते हैं तो इसके लिए सिर्फ आपको 50 रुपये देने हैं। यानी कि अगर आप 50 रुपये पे करेंगे तो 50 रुपये के साथ 20 रुपये वाली ई-बुक जो है वो आपको फ्री में मिलेगी। कैसे आपको ये मिलेगी उसका भी आप समझ लीजिए। ये नंबर मैं आपको दे रहा हूँ 6307185699। ये आपका व्हाट्सएप का नंबर है। फ़ोन पे भी इस पर आप
पेमेंट कर सकते हैं। दूसरा UPI ID भी मैं आपको दे रहा हूँ 6307185699@YVL। क्या है? 6307185699@YVL। ये आपकी UPI ID है। इस पे आपको किसी भी नेट बैंकिंग का अगर आप यूज करते हैं उसके थ्रू आपको यहाँ पे पेमेंट करना है, उसका स्क्रीनशॉट लेना है और इस व्हाट्सएप नंबर पे आपको उस स्क्रीनशॉट को भेजना है। जैसे आप स्क्रीनशॉट भेजेंगे आपको आपका कंटेंट दे दिया जाएगा और यहाँ पे सिर्फ आपको मैसेज करना है, यहाँ पे कॉल नहीं करनी है। तो समझ में आ गया आपको कि बस आपको मोटा मोटी अगर आपको टाइपिंग को क्वालिफाई करना है तो स्ट्रोक को दिमाग में मत रखिए कि कितना स्ट्रोक हमने कर लिया। मोटा मोटी बस आप इतना सोच के जाइए कि मुझे 10 मिनट के अंदर 2200 से ऊपर ही स्ट्रोक मारना है। और मैं तो आपसे कहता हूँ कि 2200 से ऊपर का टारगेट आप रखिए। और ये जो हमने कंटेंट आपको दिया है वो जिस तरीके का आपका पैसेज आता है हूबहू वैसा है। थोड़ा स्टैंडर्ड हमने बढ़ा दिया है ताकि अगर पैसेज आएगा वहाँ पे तो इसका स्टैंडर्ड इतना है कि वहाँ वाला पैसेज आप इजीली कर लेंगे। और उसके अलावा प्रीवियस भी कंटेंट है तो इतना सारा कंटेंट आपको 50 रुपये में मिलेगा। कैसे ले सकते हैं? इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप करना है। नंबर क्या है? 6307185699। और इसके अलावा ये UPI ID दी हुई है 6307185699@YVL। तो उम्मीद है कि सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे अपने तक सीमित ना रखें, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के बीच में शेयर करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करिए।